क्या आपने कभी ये सोचा है कि पुरानी किताबों की खुशबू इतनी कड़क है। कड़क क्यों होती है? आपने अगर नोटिस किया हो तो इनकी खुशबू बिल्कुल मिट्टी जैसी होती है। दरअसल जैसे जैसे किताबें पुरानी होती हैं, तो उनके कागज, ग्लू और इंक के कंपाउंड्स टूटने लगते हैं। इस प्रोसेस के दौरान कई केमिकल्स निकलते हैं, जैसे कि वेनिलिन, जो वेनिला जैसी महक देता है। इसके अलावा कुछ केमिकल्स में घास, लकड़ी और कभी कभी तो फूलों जैसी खुशबू होती है। और यही वजह है कि पुरानी किताबों की खुशबू हमें बहुत अच्छी लगती है।